हेलो एवरीवन, अपने पास है आज ट्रायम्फ की ट्राइडेंट 660। ये 2 या 3 वीक पहले इंडिया में लॉन्च हुई थी। इनलाइन 3 इंजन के साथ ये बाइक आती है, इंडिया में हाल ही में लॉन्च हुई है। ऑलमोस्ट 6,95,000 इसका एक शोरूम प्राइस है इंडिया में। ये वीडियो में हम इसका टेस्ट करेंगे एग्जॉस्ट का साउंड। ये बाइक अभी स्टॉक एग्जॉस्ट पे है।